तो गाइस बहनी को खांसी आ रहा है इसलिए ले चल रहे हैं बहनी को डॉक्टर साहब को दिखाने और दवा लेके उसको बताते हैं क्योंकि 2 दिन से उसको खांसी आ रहा है। देख रहे हैं केवल मम्मा छोड़ बस। ये चले बहनी सैंडल पहन लो जल्दी से। तो गाइस चले उसका दवाई गाइस। दूसरी बात चले तू पहली बात बताइए नहीं किया गाइस और दूसरी बात सीधे बता दिया यही बात है गाइस। कट कर देंगे गाइस थोड़ा। हाँ बहनी आ चलो जल्दी से पहन लो चले तब। गाइस बहनी उदास हो गई थी मोबाइल देख के गाइस। चलो बहनी चलो गोवा पहनाओ जल्दी इसको सैंडल। अरे वो कौन है भाई? कौन है? गाइस अपने चाचा को चलिए दिखाते हैं। हाँ बेटा ये गाइस चिज्जी पा गई चाचा लेके आए इसके। क्या ठो मिला है भाई इसको? मैंने क्या ठो मिला है? 3 ठो। मैंने हमको भी देखो। मैंने ठो दो मत दो बेटा। वाह भाई वाह देखा गाइस दांत तुम्हारा सड़ गया तब भी टॉफी खा रहे हो। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। सब सही है गाइस कोई दांत वात नहीं सड़ा। गुटखा खा के गाइस बेकार कर लिया है अपना दांत। इतने सही से दांत फाड़ के आज भी नहीं सकता मैं इतना। कौन सा गुटखा भैया? विमल गाइस अगर खाएंगे भी तो शाहरुख खान वाला प्रचार वाला खाएंगे ही नहीं। शाहरुख खान वाला छोड़िए गाइस हो जाता है इधर। चलो भाई देखो भाई चाचा कहाँ गया? अरे हाँ चलो चलते हैं। चलिए गाइस चलते हैं। चलिए चल नो तो गाइस हम लोग सड़क पे आ गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ का असली नजारा। गाइस ये डॉक्टर जुनैद का दुकान लग रहा है बंद है क्या? बंद है गाइस बंद है। तो गाइस हम लोग दुकान पे आ गए वापस। अरे ड्राइवर साहब बड़े दिन बाद इसरम वाला पैसा आया? नहीं आया। ये वीडियो गया था वहाँ पे। वो नहीं आया पैसा सब खा लिए। वैसे बोली हम पूछ ले पहले। तो गाइस हम लोग हो सके अभी दूसरी जगह जा रहे हैं दिखाने और मतलब दूसरे डॉक्टर भी अच्छे ही हैं फिलहाल लेकिन इनके ऊपर ज़्यादा लोग ट्रस्ट करते थे। दोनों अच्छे हैं भाई दोनों जगह हम लोग दिखा लेते हैं। तो ये बंद कर रहे थे उनके यहाँ चले जाते हैं वो बंद कर रहे थे इनके यहाँ चले जाते हैं। ये थोड़ा नज़दीक पड़ता है इसके इनके यहाँ दिखा लेते हैं यही सब बात है। और बहनी के देखिए इतना मस्त मगन क्या है। तो गाइस यहीं पे चेकअप होगा। दवाई भैया खोल रहे हैं गेट ये बस। तो गाइस बहनी का दवा हो गया। हम लोग घर पे चलते हैं आपको दवा दिखाते हैं कौन कौन सा मिला। खांसी वाला ही मिला है और कौन कौन सा मिलेगा। अंधेरा और सुनसान यहाँ पर आपको हमेशा मिलेगा। दवाई ले लो अपना। दवाई ले लो अपना। दवाई ले लो। ये रहा बहनी का दवाई गाइस। जब पीना आना है तो हमला मचाना। पहले तो डरती थी भाई। तो गाइस बहनी को खांसी आ रहा था इसलिए आज कुछ खास ब्लॉग बना नहीं इस वजह से इस ब्लॉग को एंड कर रहे हैं। तो चलिए गाइस इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। उम्मीद है आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गाइस। दबा के तोड़ दीजिए गाइस फोन। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।